would like to welcome our guest of honor, who has traveled all the way from Alipur on our request. He has taken special consideration for our group, and to say the least about him, he started his studies in Qom, and he had studied in Qom for 10 years till his Dars-e-Kharij. He is also serving as Imam-e-Jummah for Alipur for many years. He has been the principal of Hauz-e-Ilmiya Jamiatul Zahra for past 12 years. And top of this all, he is also a businessman where his ventures stretch in gemstones, real estate and wholesale business. I would like to welcome on stage guest of honor, Maulana Azhar Hussain Abedi, to come and deliver his speech. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونستعينه ونستجيبه ونستغفره ونتوكل عليه والصلاة والسلام على سيد المرسلين مولانا أبي القاسم محمد وعلى اهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الميامين ولا سيما بقية الله الأعظم روحي وأرواحنا لمقدم ترابه الفداء ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين بسم الله الرحمن الرحيم رجال لا تلحيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. جس سیمینار میں آپ لوگ تشریف فرما ہیں، سب سے پہلے اس سیمینار کے چیف گیسٹ ہیں، ان کا خیر مقدم عرض کرتے ہوئے، اور پھر اتحاد گروپ کے کنوینئر اور متولی صاحب مولانا مہدی آغا صاحب، جو ابھی انشاءاللہ تشریف لائیں گے. خداوند عالم نے انسان کو اجتماعی پیدا کیا ہے. انسان اور حیوان میں فرق یہ ہے کہ حیوان خود جیتا ہے، انسان دوسروں کے ساتھ جیتا ہے. یہ ڈفرنس ہے انسان اور حیوان میں. دوسروں کے بغیر انسان زندگی نہیں گزار سکتا، اجتماعی ہے. اگر ایک لقمہ روٹی بھی کھاتا ہے انسان، تو اس میں دسیوں لوگوں کا کام ہوتا ہے، تب جا کر وہ روٹی کا لقمہ انسان کے منہ میں جاتا ہے. تو اگر کوئی انسان یہ کوشش کرے کہ وہ تنہا زندگی گزارے، تو یہ پوسیبل نہیں ہے، اس لیے کہ اللہ نے فطرت میں اس کو اجتماعی طور پہ پیدا کیا ہے. دوسرا یہ کہ انسان ایک ایسا مخلوق ہے کہ جو ہر ایک کام میں خدا کے بارگاہ میں مسئول ہے، سوال کیا جائے گا، ہی از ریسپانسیبل، ہر کام اس کا ریسپانسیبل. تیسرا مقدمہ یہ ہے کہ انسان کو اللہ نے عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، اور عبادت کے لیے جسم کی تندرستی کی ضرورت ہے، اور جسم کی تندرستی کے لیے انسان کو وسائل کی ضرورت ہے، اور وسائل اللہ نے مہیا کیے ہیں، اور وہ وسائل خود بخود نہیں آتے جب تک کہ انسان محنت نہیں کرتا، تلاش و کوشش نہیں کرتا. اگر کوئی یہ تصور کرے کہ اللہ نے پیدا کر دیا ہے، اللہ رازق و رحیم ہے، روزی دینے والا ہے، میں گھر میں بیٹھ کر روزی کو حاصل کر لوں گا، تو حضرت نوح کی عمر بھی عطا کر دی جائے تو اسے ایک روٹی کا ٹکڑا ملنے والا نہیں ہے، جب تک کہ وہ تلاش و کوشش نہیں کرتا. محنت ضروری ہے. تو دین مبین اسلام میں سب سے پہلے تلاش اور سعی کرنا روزی حاصل کرنے کے لیے اس کی بہت تاکید کی ہے. چنانچہ پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، طلب الحلال فریضۃن علی کل مسلم. حلال روٹی حاصل کرنا، روزی حاصل کرنا ہر مسلمان پر واجب ہے، جس طرح سے طلب العلم فریضۃن علی کل مسلم،
इल्म का हासिल करना हर मुसलमान पर वाजिब है, उसी तरह से अपनी रोज़ी कमाना हर मुसलमान पर वाजिब है। फिर इसी तरह से अल-कायदु लियाल कल मुजाहिद फी सबीलिल्लाह, जो नौजवान जो बुज़ुर्ग अपने बच्चों को अपने आयाल को रोज़ी हासिल करने के लिए घर से निकलता है तो वो मुजाहिद फी सबीलिल्लाह है। अगर रास्ते में मर जाए तो उसकी मिसाल वैसे ही है जैसे मैदान जंग में अल्लाह के राह में जंग करते हुए मर जाता है। इतनी अहमियत उस इंसान को दी गई है कि जो इंसान रोज़ी हासिल करने के लिए घर से निकलता है। या दीन इस्लाम कहता है कि मन ला दीनार लहू ला दीना लहू, जिसके पास दीनार नहीं है उसके पास दीन में नहीं। एक सलवात पढ़े मोहम्मद व आल मोहम्मद पर। आगा में फरमाइए, तशरीफ लाइए। एक और सलवात पढ़े मोहम्मद व आल मोहम्मद पर। तो रिस्क तशरीफ, ये भी आप लोगों की खुशकिस्मती है कि आपके पास एक ऐसे आलम दीन जो मुफक्किर भी हैं, रोशन दिल रोशन ज़मीर रोशन फिक्र और इनकलाबी। परवरदिगार मिल्लत इस्लामिया के लिए मौलाना की हिफाजत करे और इनके तौफीकात में इजाफा करे। तो मैं कह रहा था कि रिस्क हलाल की ताकीद इस्लाम ने बहुत ज़्यादा की है, और अगर कोई इंसान अपने दीन में कामिल होना चाहता है तो उसके लिए रिस्क और रोज़ी की तलाश करना बहुत ज़रूरी है। और जिसके पास ये चीज़ ना हो तो इस्लाम के बहुत से चीज़ों से वो महरूम हो जाता है। नमाज तो पढ़ लेगा, रोज़ा तो बड़ी मुश्किल से रख लेगा, लेकिन बग़ैर पैसे के बग़ैर रोज़ी के वो हज नहीं कर सकेगा, खुम्स नहीं दे सकेगा, ज़कात अदा नहीं कर सकेगा, सदक़ा नहीं दे सकेगा, सिले रहमी में खैरात नहीं कर सकेगा, मस्जिद नहीं बना सकेगा, आस्ताना नहीं बना सकेगा, दीनियात को नहीं जारी कर सकेगा। जब इतने सारे दीन की चीज़ों से वो महरूम हो जाएगा तो फिर बाकी ही क्या रहेगा। तो मालूम हुआ कि इबादत पूरी तरह से इंसान के तिजारत से और उसके कमाई से मरबूत है। तो दीन भी कामिल नहीं होता इंसान का जब तक कि वो तलाश और कोशिश ना करे और दुनिया को हासिल ना करे। इसी तरह से रिवायत में मिलता है, मन अखल मिन कदीदिही कान यौमुल क़ियामा फी इदादिल अनबिया, जो अपने बाजुओं के मेहनत से तिजारत करके पैसा हासिल करता है तो परवरदिगार आलम ऐसे ताजिर को अनबिया के साथ महशूर करता है। ऐसे ताजिर को अनबिया के सफूफ में, इसलिए कि वहाँ पर बहुत से सफूफ शहदा की सफ़ होती है, सालहीन की सफ़ होती हैं, इसी तरह से अनबिया की सफ़ होती है। तो जो इंसान अपने आयाल को रोज़ी देने के लिए खिलाने के लिए मेहनत करता है तो वह फी एदादिल अनबिया। उसके बाद फिर बाज़ लोग जो जोहद की तारीफ़ करते हैं, उन लोगों के जवाब में जो जोहद का सही माना नहीं समझते, कहा गया कि दुनिया में जब तुम तिजारत में लगे हो, ज़रात में लगे हो, इंडस्ट्रीज़ के काम में सनअत में लगे हुए हो, हिरफत में लगे हुए हो, बागबानी में लगे हुए हो, हैवान के पालने में लगे हुए हो, तो ऐसे दुनिया के मामले में मशगूल हो जाओ। एमल दुनिया का अन्न का ताइश आबादा, जब तुम तिजारत कर रहे हो ना, जब तुम काम कर रहे हो तो ऐसे समझो कि तुमको क़यामत तक ज़िंदा रहना है। क़यामत तक ज़िंदा रहने के लिए कितनी कमाई की ज़रूरत है, कितनी अर्निंग की ज़रूरत है, इतना तुम कमाओ। और जब तुम मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए आओ, अमल सालह के लिए आओ, खैरात देने का मौका आ जाए तो ये समझो कि ये आखिरी रात है, कल मैं ज़िंदा नहीं रहूँगा। अगर किसी इंसान को ये मालूम हो जाए कि आज उसे दुनिया में ये आखिरी रात है, कल उसे जाना है, तो जाहिर सी बात है वो खैर काम में देरी नहीं करेगा, नेक काम में देरी नहीं करेगा। ये तो काम की अहमियत है। और वो लोग जो बेकार हैं उनके सिलसिले में भी इस्लाम कहता है कि घर में बैठकर अल्लाह से रिस्क मांगने वाले, अव्वल तो उनको रिस्क नहीं मिलता, दूसरा ये कि ऐसे लोगों की दुआ कबूल नहीं होती जो मस्जिद में बैठकर अल्लाह से रोटी मांगते हैं। जब तक के इंसान तलाश और कोशिश नहीं करता, खुदा ने नेचर बनाया है, एक फितरत है, एक कानून है जिसको अल्लाह ने तस्वीब किया है और लोगों के सामने पेश किया है। बंदेगाने खुदा, मैंने सब कुछ आलम में तेरे लिए मुअय्यन कर दिया है, लेकिन शर्त है अस्सयो मिन्ना वल इत्माम मिनल्लाह,
अल हरकतु मिन्ना वल बरकतु मिन अल्लाह, अद दुआउ मिन्ना वल इस्तिजाबतु मिन अल्लाह, अत तौबतु मिन्ना वल कबूलु मिन अल्लाह। यानी कोशिश हमारे तरफ से, काम का पूरा करना अल्लाह की तरफ से, हरकत हमारे तरफ से, बरकत अल्लाह की तरफ से, तौबा हमारे तरफ से, कबूल अल्लाह की तरफ से, कदम का उठाना हमारे तरफ से, कदम को साबित करना अल्लाह की तरफ से। जब इंसान इस हालत में होता है तो वो काबिल कबूल है और उसकी मेहनत खुदा के सामने, खुदा के नज़दीक कामिल होगी और वो बदर्जे अकमल जो है ज़िंदगी गुजार सकेगा। इसी तरह से रिवायत में मिलता है कि मौला अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के पास एक शख्स आया और आने के बाद मौला से फरमाया, मैं आपका चाहने वाला हूँ, मेरी जान कुर्बान हो जाए, रूह ही वारवा होना लहुल लकल फिदा। का क्या बात है, मैं आपका चाहने वाला हूँ, फ़क्र तंगदस्ती में हूँ, मौला मुझे कुछ इनायत कर दीजिए। अब आप बताइए मौला को क्या करना है। मौला ने कहा, देख तू जवान है, इमदाद लेने वालों की भी फहरिस्त है, इमदाद हर कोई नहीं ले सकता। मैं चाहूं तो तुझे मालदार बना सकता हूं, लेकिन ये ऐब है। का मौला फिर क्या करूं, फकर तंगदस्ती है, परेशान हूं मैं, मेरे घर में मुसीबत है। कहा, देख कल सुबह मदीने के गली में जाना, एक मश्क में पानी अपने बाजू में रखना, जो भी यहां से गुजरे प्यासा उसको एक एक गिलास पानी पिला देना। उसने कहा, मौला ठीक है। अब वो निकला, मौला की बातों पर अमल करते हुए मश्क पे पानी भरा और जो भी जाता था एक एक गिलास पानी, जो पानी पीता था एक एक दिनार देता गया। धीरे धीरे चंद साल के बाद मदीने का मालदार बन गया। गोया मौलाए कायनात ने अपने चाहने वाले को तिजारत करने की ये हिदायत करके बता दिया, मांगते तो पैसा ख़त्म हो जाता, लेकिन अली के रास्ते पर अमल करने के बाद तुमको एक ऐसा रास्ता दिखा दिया जो तुम्हारे पूरे ज़िंदगी को ज़मानत दे सकता है। काम करो, काम में बरकत है। और इसी तरह से कुरान मजीद में तिजारत के सिलसिले में सूरह जुमा में है, फ़ाइज़ा कुज़ियतिस सलात फ़ंतशरु फिल अर्ध वबतगू मिन फ़ज़लिल्लाह। जुमा से पहले जुमा के वक्त कुरान की आयत कहती है सूरह जुमा की, वज़रुल बाय, जब नमाज जुमा के लिए मुअज़्ज़िन अजान दे तो तुम अपने मामलात को, अपने तिजारत को बंद कर दो और जान लो कि ये तिजारत से बेहतर इबादत है। तिजारत ऐसे टाइम पर नहीं करना चाहिए, लेकिन जैसे ही नमाज खत्म हो गई ना तो ये सूरह जुमा में खुदावंद आलम का फैज़ा खुज़ियतिस सलात फ़ंतशरु फिल अर्ध, जब नमाज जुमा खत्म हो जाए ना तुम जमीन में फैल जाओ और तिजारत करना शुरू करो। अब ये जो तिजारत से जो हासिल होगा, मिन फ़ज़लिल्लाह, तिजारत इबादत के बाद अगर की जाए तो ये अल्लाह का फजल है। वो ताजिर और वो कासिब जो सुबह की दो रकात नमाज पढ़े और पढ़ने के बाद अल्लाह के पास ये अहद करके जाए, परवरदिगार तूने मुझे अयाल दी है, मुझे पालना है, मैं निकल रहा हूँ घर से, दुकान खोले तो खुदा कहता है ऐसे ताजिर को जो बानियत सादका घर से निकला है, खुदावंद आलम 70 फरिश्तों को मुअय्यन करता है कि जाओ तुम इसके कारोबार में, इसके तिजारत में साथ दो। अजीजो नौजवानों, जिसके शोरूम में 4 सेल्समैन होते हैं उसका शोरूम चमक जाता है, जिस मोमिन के शोरूम में 70 फरिश्ते हो उसके तिजारत में कितनी बरकत होगी, कितनी बरकत होगी उस नौजवान के तिजारत में, कितनी बरकत होगी। अब ये जितनी तिजारत करेगा उतना वो इंसान मशगूल है इबादत में, ये तिजारत भी ऐन इबादत है, इबादत ऐन तिजारत है। इन इबादत में भी इंसान क्या कर रहा है, इबादत में अल्लाह के साथ वो मनफ़ेत हासिल कर रहा है। अगरचे इबादत का आखिरी मरहला है ये है कि वो ना जन्नत के लिए नमाज पढ़े, ना रोजे, ना जहन्नम के डर से, अहलन लिल इबादा समझकर इबादत करे, लेकिन बहुत से लोग इबादत में भी तिजारत करते हैं। पैगंबर इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं तिजारत की अहमियत में,
التِسْعَةُ أَعْشَارِ الرِّزْقِ فِي التِجَارَةِ وَالْجُزْءُ الْبَاقِي فِي السَّابِيَةِ. परवरदिगार आलम ने अपने सारे खजाने 10 हिस्सों में मुअय्यन किए. दुनिया में जितनी भी अर्निंग्स हैं, कमाई है, 10 हिस्से हैं उसके. पैगंबर फरमाते हैं 9 हिस्से फॉर बिजनेसमैन और 1 हिस्सा पूरे डिपार्टमेंट्स के लिए. ज़िराअत कर रहा है, हिरफत कर रहा है, या जो है बागबानी है, हैवानों को पाल रहा है, 9 हिस्से अर्निंग्स के. फर्ज करो कि अगर बजट 10 करोड़ का है तो 90% जो है ताजिरों के लिए, तिजारत करने वालों के लिए है, और 10% दूसरे जितने सैकड़ों की तादाद में जितने काम हैं उन लोगों के लिए. एक और हदीस में है कि मन सलब तिजारा इस्तगना अने नास, जो इंसान अपनी जिंदगी में तिजारत करता है वो लोगों से बेनियाज हो जाता है. तिजारत करने वाला बेनियाज है, हाकिम है, महकूम नहीं, आगा है, गुलाम नहीं. क्यों? इसलिए कि वह तिजारत कर रहा है. तिजारत करने वाला वो बेनियाज होता है. एक और हदीस में है कि मामलात करो, मामलात में करने वालों के लिए रोजी में इजाफा, दीहा से सामान ले आकर शहर में बेचा करो, रोजी में इजाफा होगा. इमाम सादिक अलैहिस्सलाम से एक नौजवान इमाम के पास आता है, कहता है मौला मैं एक तिजारत कर रहा हूं, किसी फील्ड में मैं बिजनेस कर रहा हूं, बिजनेस में मेरी अर्निंग इतनी है, फर्ज करें कि मेरे 20,000 है. अब मुझे एक ऑफर आया है कंपनी से कि वो भी 20,000 देने वाला है. मौला क्या मैं तिजारत को छोड़कर किसी कंपनी में चला जाऊं, इसलिए कि अब अर्निंग दोनों एक हो गई है? इमाम ने कहा नहीं, हरगिज ऐसा मत करो, ऐसा काम करना शैतान के काम के बराबर है. क्यों? इसलिए कि तिजारत में तुम हाकिम हो, कंपनी में जाके काम करोगे तो तुम गुलाम बन जाओगे, तुम्हारी फिक्र महदूद हो जाएगी, तुम्हारी अक्ल महदूद हो जाएगी, तुम्हारा मैनेजमेंट महदूद हो जाएगा, यानी तुम अपने बारे में नहीं सोचोगे, अपने बच्चों के बारे में नहीं सोचोगे, अपनी हालत को बेहतर करने के बारे में नहीं सोचोगे, तुम्हारी पूरी सोच ये होगी कि तुम्हारे से बड़ा मैनेजर तुम्हारे से खुश हो जाए. इसके बाहर तुम्हारी सोच आगे बढ़ने वाली नहीं है. लेकिन अगर तुम तिजारत करोगे तो तुम्हारी अक्ल में इजाफा होता है, रोजी में इजाफा होता है, फिक्र में इजाफा होता है, और कॉन्टेक्स्ट इंसान के ज्यादा होते. मिसाल देते, ईरान के बड़े आलिम आयतुल्लाह क़िराती, वो कहते हैं कि अगर कोई इंसान, अलबत्ता जो लोग जाप कर रहे हैं वो इसको बुरा ना समझे, मैं मिसाल दे रहा हूँ जो हकीकत है. मसलन आजकल इंडस्ट्रीज होते हैं जिसमें पीस वर्क होता है, मसलन सिलाई के कंपनी में जहाँ पे शर्ट्स बनाए जाते हैं, 1,000 लोग काम करते हैं. अलबत्ता मेरे से बेहतर जनाब हबीब साहब हैं हमारे बेंगलोर के, वो बेहतर बताएंगे प्रैक्टिकल, मैं तो थियरी आप लोगों के सामने बता रहा हूँ. मसलन एक कंपनी होती है कि जिसमें शर्ट्स बनाए जाते हैं, 1,000 लोग काम करने वाले होते हैं. एक का काम है सिर्फ और सिर्फ कॉलर बनाना, और एक का काम जो है दूसरा पीस बनाना, तीसरे का काम और एक तीसरी पीस बनाना है. 1,000 लोग होते हैं, सुबह से शाम तक 1,000 पीस सिर्फ कॉलर सीता है वो. मैंने जाके ईरान में एक शख्स से पूछा कि आप कितने साल से काम कर रहे हैं, उसने कहा कि मैं 28 साल से कॉलर सिल रहा हूं. ये कॉलर के बाहर गया नहीं, फिर उसे शर्ट सीना नहीं आता. देखिए 28 साल से दर्जी काम कर रहा है, कॉलर के आगे वो बढ़ नहीं पाया. महदूद हो जाती इंसान की ज़हनियत, इंसान की अक्ल, इंसान की सोच, इंसान की फिक्र जो है महदूद, वह आगे बढ़ नहीं पाता. तिजारत के सिलसिले में एक और हदीस है. देखिए हजरत आदम को क्या कहते हैं, आदम सफतुल्लाह, हजरत नूह को नूह नबीअल्लाह, इब्राहिम खलीलल्लाह, मूसा कलीमल्लाह, ईसा रूहिल्लाह, मोहम्मद हबीबिल्लाह. देखिए पैगंबर क्या कहते हैं, अल कासिब हबीबुल्लाह,
जो ताजिर हैं और वो भी नेक मकसद के खातिर तिजारत करता है तो वो भी अल्लाह का हबीब है, अल कासिब हबीबुल्लाह। रिवायत मिलता है कि जिस कौम के तीन लोग, तीन कैटेगरी के लोग अगर इस्लाह कर लें अपने आप को, वो कौम तरक्की करेगी, आबाद रहेगी, और जिसके यहां कोई नाकामी नहीं। उलमा, हुकमा, उमारा। उलमा दियानतदारी के साथ तबलीग करें, पेशा ना बनाए। उमारा अपने तिजारत में मुस्तहकीन का हक अदा करें, और हुकमा अपने हुकूमत में अदालत बरकरार रखें। अगर पॉलिटिशियन में अदालत हो, उलमा में दयानतदारी हो और उमरा में अमानतदारी हो तो वो कौम आबाद ही आबाद। एक सलवात पढ़े मोहम्मद वाल मोहम्मद। तीसरी बहस जो हमें करना है, एक इस्लाम में काम की अहमियत, दूसरे तिजारत की अहमियत। अब आइए सीरत अनबिया और अवलिया। भाई हम अनबिया के चाहने वाले हैं, अहले बैत के आशिक हैं, पैरवान हैं, मकतबे अहले बैत हैं, तो हमको देखना चाहिए कि इन लोगों की सीरत उनकी ज़िंदगी में कैसी रही, ताकि हम भी अपने ज़िंदगी में उसको पियादा कर सकें, जारी कर सकें। रिवायत में कि मा मिन नबी इल्ला वकदरा, कोई ऐसा नबी नहीं गुजरा मगर ये कि उसने चरवाही या जो है बागबानी की, या हैवानों को पाला, या ज़राअत की, या सनात और हिरफत में रहे, या तिजारत। ये अनबिया की तारीख में हमें मिलता है। चुनांचे हजरत दाऊद का काम, उनका जो बिजनेस था, लोहे को नरम करते थे, हथियार बनाते थे और उसको बेचते थे। देखिए इसमें दो पहलू हैं, ये कि इंसान जाए किसी कंपनी में मजदूर बनके सुबह से शाम तक वो जुल्फ़िकार बनाए, चाकू बनाए या कोई भी चीज़ बनाए, मजदूरी लेकर आ जाए। हजरत दाऊद का काम ऐसा नहीं था, लोहे को नरम करते थे, मुख्तलिफ औजार बनाते थे, उसे मार्केट में बेचते थे। ये हजरत दाऊद का काम। उसके बाद हजरत सुलेमान, हजरत सुलेमान का काम था टोकरियां बनाते थे और मार्केट में इसे सेल करते थे। हजरत मूसा बकरियां तैयार करते, आपको मालूम है इस्लाम में बकरियों को पालने का बहुत ज़्यादा उसकी फजीलत और उसकी अहमियत बयान की गई। कहा गया कि अगर कोई 365 बकरियां पाल लेता है तो फिर 7 नस्ल तक कोई फकीर नहीं होता। हर दिन तिजारत है, हर दिन एक बकरी जो है या बकरा दुनिया में आता है और वो अर्निंग्स बढ़ते चले जाते हैं। तो बकरियों को पालते थे और मार्केट में बेचा करते थे। और पैगंबर इस्लाम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक है कि उन्होंने अपने रिसालत से पहले, नबुव्वत से पहले, देखिए जनाब खतीजा अरब की, हिजाज की सबसे बड़ी ताजरा, सबसे बड़ी मालदार, उनके यहाँ बहुत से गुलाम भी थे, बहुत से कनीज़ें भी थीं, और पैगंबर इस्लाम की माली हालत, इकोनॉमिक बहुत ही कमज़ोर थी। अगर उनकी फिक्र काम करने या मजदूरी करने में होती तो शायद वो किसी और फील्ड को इस्तेमाल करते। पैगंबर इस्लाम ने नौकरी को कबूल नहीं किया, कहा कि मैं पार्टनरशिप करूँगा, तिजारत करूँगा और तिजारत में मनफ़ात हासिल करूँगा। चुनांचे तारीख बताती है अमानतदार खातून की दौलत अमानतदार जवान के हाथ में आई तो 10 गुना उसका मुनाफा और उसकी मनफ़ात हासिल हुई। पैगंबर इस्लाम ने पैसा लिया जनाब खदीजा से और इसको बिजनेस में लगाया, और तारीख बताती है कि सब ने अगर डबल कमाया तो पैगंबर ने 10 बराबर कमाया। ये तिजारत की अहमियत है। लेकिन
तिजारत से हासिल होने वाली दौलत को जनाब खतीजा ने कैसे इस्तेमाल किया, ये भी हमारे लिए एक सीरत है कि किसी भी दुनिया के मिशन को आगे बढ़ाने के लिए तीन चीज़ों की ज़रूरत है, गुड लीडरशिप, सपोर्टिंग एंड फाइनेंस, क़यादत, हिमायत और जो है दौलत। इस्लाम मुख्तसर से अरसे में इसलिए तेज़ी के साथ सारे दुनिया में फैला कि यहाँ पर पैगंबर इस्लाम की लीडरशिप थी, अबू तालिब की सपोर्टिंग थी, जनाबे खतीजा की तिजारत से हासिल होने वाला फाइनेंस था, जिसके ज़रिए से इस्लाम मुख्तसर से शॉर्ट पीरियड में सारे दुनिया तक फैला। लिहाजा पैगंबर इस्लाम की, अनबिया की हमारे पास तारीख कि जिन्होंने काम किया, मेहनत की, तलाश और कोशिश। और उसके बाद मौलाए कायनात अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम हमारी जाने कुर्बान हो जाएं, क्या किया मौलाना ने, सैलरी लेते थे, वो तनख्वाह लेते थे कौम की खिदमत करने के लिए, क्या करते थे मौला? तारीख बताती है कि मौला मेहनत से हासिल शुदा कमाई से अपने आयाल को पालते थे। पूरे अइमे मासूमीन की जिंदगी में दफ्तर नहीं गए, खिलाफत दरबार नहीं गए, तारीख मिलता है सीरत मौलाए कायनात में कि मौलाए कायनात मार्केट को जाते थे, जाने के बाद मार्केट में खड़े होकर कहते थे आए ना, यानी कहां हो कहां हो, मैं समय तम्मार। तम्मार किसे कहते हैं? खजूर को बेचने वाला। और जब मुबालगा में आ जाता है, इस मुबालगा में उलमाए किराम मौजूद हैं, यानी ज्यादा खजूर को बेचने वाला। मालूम है आपको मैं समय तम्मार कौन थे? जो दुकान के बाहर फुटपाथ में खजूर बेचने वाला। मौलाए कायनात हमारे नौजवानों को ये दर्स दे रहे हैं, भीख मांगना ऐब है, तिजारत करना और काम करना ऐब नहीं है। अपने दस्तबाजू से अल्लाह तबारक व तआला ने जो ताकत अता की है उससे इंसान मेहनत करे। जाया करते थे दुकान में बैठते थे, जब वो घर जाते थे जनाब मैसे में तम्मार, मौलाए कायनात तिजारत करते थे उनके बदल में। और वाकया भी है, मुझे उधर नहीं जाना है कि किसी ने खोटा सिक्का दिया और जब वो ले गया तो खजूर तो वो अपने साथ ले गया लेकिन खोटा सिक्का था। वैसे मैं तम मारा है, मौला आपने कुछ बिजनेस किया? कहाँ बिजनेस तो किया। कहा कितना? कहा ये एक दिरहम का बिजनेस है। बिजनेस वो एक दिरहम को उठाया, देखा कि वो खोटा है। कहा मौला ये तो डुप्लीकेट नोट है। कहा डरना नहीं, अली को कोई डुप्लीकेट नोट नहीं दे सकता। अब ये गया और जाने के बाद अपने बीवी साहब से कहा कि लो ये खुरमा इस्तेमाल करो। अब जैसे उसने खाया बहुत ही कड़वा था, जहरीला। कहा क्या लाए हो, ये तो जहरीला है। अब वापिस आया, कहा या अली ये तो जहरीला है। कहा खजूर जहरीला है, तुम्हारा नोट भी तो जहरीला है। भैया अली किसको कहते हैं? अब वही खजूर डाल दिया गया उसमें तो वही जहरीला खजूर जो है मीठा शीरीन हो जाता है। ये एक हमारे लिए सीरत है। इसी तरह से आपके हर इमाम की ज़िंदगी में हमें सीरत मिलती है कि इमाम कोई ना कोई काम में मशगूल रहते थे। मुझे इसमें तफसील नहीं जाना है, अभी बहुत ज़्यादा ऐसे दास्तान हैं लेकिन मेरे पास वक्त नहीं है। इम्पोर्टेंट चौथा मैटर जो मैं आपके सामने, वेरी इंपॉर्टेंट, इसको 25 नुक्ते में बहुत शॉर्ट, इंशाल्लाह प्रैक्टिकल तौर पर आने वाले मुकर्ररीन आपके सामने आपको मुस्तफ़ीज़ फरमाएंगे। उसूल तिजारत और कामयाब ताजिर, ये बहुत इंपॉर्टेंट मैटर है। सबसे पहला उस असल एक बिजनेस करने वाले के लिए नॉलेज है, इस्लाम में भी है। उलमा जानते हैं कि एक बहुत बड़ी किताब है फिक्ह में, किताब अल मकासिब, कि तकरीबन जो 2 साल में पढ़ी जाती है, जिसमें शरायत हैं, जिसमें अहकाम हैं, बै, शरा, खयारात, आख्द, कैसे, यानी इंसान तिजारत करने से पहले, मतलब वो लोग जो सोचते हैं कि हमें नहीं पढ़ना चाहिए, हमको बिजनेस करना चाहिए, नहीं बाबा, पहले पढ़ो बाद में बिजनेस करो। इसलिए कि पढ़ना काम के लिए नहीं, पढ़ना इंसान बनने के लिए। जब इंसान बन जाओ तो तिजारत में कामयाब हो जाओगे। कभी ऐसा इस सेमिनार से ये नतीजा ना निकाला जाए कि बच्चे ना पढ़ें, डिग्री ना करें, हायर स्टडीज ना करें। तालीम तो वाजिब है,
इंसान बनने के लिए तालीम की जरूरत है। तालीम याफ्ता अगर ताजिर बन जाए, तिजारत करे, तो वह कामयाब बनेगा। नॉलेज फर्स्ट असल है, नॉलेज होना चाहिए। दूसरा ये कि इंसान को जमान और मकान शिनाख्त होना है, पीरियड को समझे कि किस पीरियड में कौन सी चीज कहां कैसे चलती है। फर्ज करें मुहर्रम का महीना है, कुछ चीजें फरोख्त होती हैं। जिलहजा का महीना है, कुछ चीजें फरोख्त होती हैं। आपने दुकान को ओपन किया और काले कपड़े पंजे वगैरह जिलहजा में रखे, एहराम के कपड़े मुहर्रम में रखे, तो ऐसे सूरत में आपका ये स्टोर और आपका ये बिजनेस चलने वाला नहीं है, इसलिए कि आपने जमाने को पहचाना नहीं कि कब कौन सी चीज फरोख्त करना चाहिए। यानी ये मारिफत आपके पास होना जरूरी है। तीसरा मशवरा और तजर्बा, जिस काम को आप करना चाहते हैं, इस्लाम कहता है कि जिस बिजनेस में आप वारिद होना चाहते हैं, दाखिल होना चाहते हैं, आपको एडवाइस लेना चाहिए, मशवरा करना चाहिए कि इसके फायदे क्या हैं, इसके नुकसान क्या हैं, इसमें कितने जो है हम इन्वेस्ट कर सकेंगे, कितना हासिल कर सकेंगे, आया ये जहां पर हम ये बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, इसका कस्टमर है या नहीं, इसके खरीदार हैं या नहीं, मशवरा। चौथी चीज टारगेट, आपका टारगेट बड़ा होना चाहिए। देखिए जिस इंसान का दुकान पहलू में एक छोटा सा दुकान है, दिन भर 500 रुपये का वो तिजारत कर रहा है, और वो इंसान के जो रोजाना 5 लाख रुपए का बिजनेस कर रहा है, इसके टाइमिंग में और उसके टाइमिंग में कोई फर्क है? ये भी 8 घंटे खुला रहता है, वो तो 6 घंटे खुला रहता है, दोनों का टाइम एक ही तरह से सर्फ हो रहा है, लेकिन इसकी अर्निंग 100 रुपये है, उसकी अर्निंग 10,000 रुपये है। क्यों? इसलिए कि इसने टारगेट छोटा रखा है। अब्दुल कलाम जो पोस्ट प्रेसिडेंट थे, उन्होंने कहा कि रात को ख्वाब देखो, दिन को ख्वाब पूरा करने के लिए तलाश करो। बड़े बड़े ख्वाब देखो, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि जब तक बड़ा ख्वाब पूरा ना हो काम ना करें। एक बच्चा जब आप LKG में जाकर सवाल करेंगे कि आप क्या बनना चाहते हैं, तो कहता है आई वॉन्ट टू बिकम ए डॉक्टर, है ना, टारगेट डॉक्टर का है, लेकिन शुरू करना है ABCD से, LKG से। आपका टारगेट बड़ा हो, काम शुरू करें छोटे पैमाने पे। टारगेट जैसा वैसे ही बड़ा काम नहीं कर सकते आप। जितने भी बुजुर्ग हजरत आज दुनिया में तरक्की किए हैं, बिजनेसमैन, सक्सेसफुल बिजनेसमैन हैं, चाहे वो बिल गेट्स हो, चाहे इंडिया में मुकेश अंबानी है, विप्रो या दूसरे टाटा बिरला वगैरह, ये सब के सब, इनकी तारीख पढ़िए, छोटे काम से इन्होंने शुरू किया, लेकिन इनके पास उसूल थे, ये कामयाब रहे। टारगेट आपका बड़ा होना चाहिए, काम अपने चादर के मुताबिक शुरू करना है। पांचवा असल, यू मस्ट सी डिमांड एंड सप्लाई, इसका बैलेंस बहुत जरूरी है। मसलन अभी लेदर फैक्ट्री के, लेदर फैक्ट्री में कौन से जमाने में कौन सा कितना सेल होता है? फर्स्ट करें कि मैं नहीं मालूम क्या क्या इनके यहां बनता है, शू एक महीने में बहुत ज्यादा फरोख्त होते हैं, तो उस महीने में उसकी उसका प्रोडक्शन ज्यादा होना चाहिए, या कोई और चीज कॉर्पोरेट्स हैं ये ज्यादा फरोख्त होते हैं किसी खास महीने में, तो उसका सप्लाई ज्यादा होना चाहिए। जिस जमाने में जो चीज की जरूरत है, डिमांड ज्यादा है, उसी की सप्लाई बहुत जरूरी है। 6 नेटवर्किंग, यानी आपका जितना ज्यादा नेटवर्किंग होगा उतना ज्यादा बिजनेस में आप कामयाब होंगे। एक दुकान फर्ज करेंगे, एक स्टोर आपका यहां पे है, सिर्फ 4-5 पड़ोस वालों को देते हैं, तो आप उसी में रह जाएंगे, लेकिन आप राबेता पैदा कीजिए। फर्ज करें कि जितने इस मद्रास में कम से कम शिया हैं, फर्ज करें कि 1,000 घर हैं, 1,000 घर वालों से के साथ आपका नेटवर्किंग हो, सलाम और दुआ हो, तो मैं समझता हूं कि अगर 1,000 आदमी में 500 आदमी भी आपका सामान लेंगे, तो आप कामयाब ताजिर बन जाएंगे ये नेटवर्किंग के जरिए से। 7वां एडवर्टाइजमेंट, इश्तिहारात की जरूरत है, बहुत जल्दी जाता हूं। और 8वां असल कम्युनिकेशन, आपका राबेता एक दूसरे के साथ, इर्तबातात जो है कवी हो, जिसके जितने इर्तबातात कवी होंगे उतना ही जो है वो कामयाब होगा। 9 हमारे यहां कहते हैं कि अगर बिजनेस में तुम सक्सेस होना चाहे तो 3 चीजों की जरूरत है, नजर, सबर, जिगर। पहले कि जो माल लेना चाहते हैं कि आपके पास नजर होना चाहिए कि ये कैसे क्वालिटी का है, उसके बाद लेने के बाद सबर होना चाहिए,
बेकरारी जल्दी नहीं होना चाहिए, उसके बाद जिगर भी होना चाहिए। बहुत से लोगों के पास 20-20 लाख रुपए बैंक में पड़ा रहता है लेकिन काम करने के काबिल 4-4 साल बेकार पड़ा हुआ है, अभी पेंशन का पैसा आया है लेकिन इस्तेमाल करने के काबिल, इसलिए कि जिगर उनके पास नहीं है। लेकिन एक इंसान है जिसके पास सिर्फ 2 लाख रुपए हैं लेकिन इतना जिगर है उसके पास कि वो बहुत बड़ा काम करता है। नजर, सबर, जिगर, ये 3 चीजें होना चाहिए। 10वां अप्रोचिंग, यानी किस तरह से आप लोगों के साथ अप्रोच करते हैं, कस्टमर्स को अपने तरफ खींचते हैं, ये होना चाहिए। इसमें मुस्कुराहट हो, बर्दाश्त, तहम्मुल और जो है दूसरे चीजों की जरूरत है। 10वां इन्वेस्ट, कि आपका इन्वेस्ट कैसा है उसी के मुताबिक आपको काम करना चाहिए। थोड़े इस्लामिक उसूल भी हैं, अमानतदारी। बहुत से लोग बिजनेस में इसलिए मार खाते हैं कि उनके पास अमानतदारी नहीं है, लेते हैं तो देते नहीं, जिसकी वजह से उनका बिजनेस ठप पड़ जाता है। अमानतदारी बहुत इंपॉर्टेंट है। वलाओ दूसरों के साथ आप बिजनेस करें, अमीन बने, यहां तक अद्दुल अमाना वलाओ इला वलद कातिल अनबिया, तुम अमानत को अदा करो अगरचे वो अमानत एक अनबिया या एक नबी के कातिल के बेटे की ही क्यों ना हो। इस्लाम ने इतनी जो है अमानतदारी की बात की है। सच्चाई, झूठ ना कहो, अगर सच्चाई के साथ बिजनेस करोगे, देर तरक्की करोगे लेकिन ये तरक्की जो है अबदी होगी और आइंदा जो है तुम सक्सेस हो सकोगे। 13 नाप तोल का सही होना। वैलुन लिल मुतफफीन, बाज़ लोग क्या है ताजिर, जब लेते हैं तो ज्यादा तोल के लेते हैं, देते हैं तो कम तोल के देते हैं, इसमें तरक्की मिलने वाली नहीं है। फिर इस्लाम कहता है वायदा वफाई, अगर किसी को वायदा दिया है तो वफाई करो। अगर कोई बिजनेसमैन वायदा करके उसका फोन स्विच ऑफ हो जाए तो अनसक्सेसफुल, किसी भी फील्ड में, चाहे वो मौलाना हो, शायर हो, जाकिर हो या बिजनेसमैन हो, अगर मोबाइल नहीं उठाता, एक बार ऐसा है कि वो नेटवर्किंग से बाहर है, स्विच ऑफ है वगैरह, कोई बात नहीं, रिंग हो रही है उठा नहीं रहा है, तो इसका मतलब है कि कुछ दाल में काला है, अब इसका बिजनेस आगे बढ़ने वाला नहीं। वायदा वफाई, इस्लाम कहता है कि कसम ना खाओ अपने बिजनेस में, कसम खाओगे तो बरकत चली जाएगी। तलाश और कोशिश, अज़्म इरादे के साथ। उसके बाद सही तदबीर, गुड एडमिनिस्ट्रेशन। अपने जिंदगी में कभी हारना नहीं, थकना नहीं। नेपोलियन जानते हैं, जो लोग साइंस के स्टूडेंट्स हैं, वो कहता है कि अपनी जिंदगी से एक वर्ड को निकाल दो, यू आर सक्सेसफुल। कहा वो कौन सा वर्ड है? वर्ड है नो, ये नहीं होता, अपने से जिंदगी से निकाल दो, तुम कामयाब हो जाएंगे। आई कैन, आई विल, मैं कर सकूंगा, करूंगा। लफ्ज नो, इम्पॉसिबल, अपने जिंदगी से निकाल दो, तुम अपने बिजनेस में कामयाब रहोगे। ये जितने भी तरक्की हुई है, मसलन ये लाइट, ये फैन जो करंट आप इस्तेमाल कर रहे हैं, ये लाइट ये ऐसा ही नहीं बना, वो थॉमस ने, एडिसन ने 9999 मरतबा नाकामी के सूरत को देखने के बावजूद भी वो हारा नहीं। 10,000 मरतबा जब उसने ये तजुर्बा किया तब जाके एक इन्वेंशन हुआ, तब जाके एक ईजाद। हारना ये इंसान के लिए, हिम्मत बुलंद दौर के, अस हिम्मत बुलंद मर्दान रोजगार बेजाई रसीदान। और एक 2-3 और हैं, माल का ऐब छुपाना। आमतौर पे बिजनेस वालों के पास एक सिफत होती है जो इस्लाम में मजम्मत की गई है, लेते वक्त कहते हैं कि भाई ये तो बहुत ख़राब है, इसका रंग सही नहीं है, इसका शेप सही नहीं है, ये डिज़ाइन सही नहीं है, इसका साइज सही नहीं है, 1,000 ऐब जो है निकालते हैं। अब डन हो गया मामला, अब इनको जब देना होता है तो 1,000 तारीफ करना शुरू करते हैं, माशाल्लाह देखो कितना रंग अच्छा है, कितना साइज अच्छा है, कितनी क्वालिटी। भाई 10 मिनट पहले तक तो 1,000 उसके ऐप थे, अब 1,000 जो है उसकी तारीफ है। इस्लाम कहता है ऐसा नहीं, जो है उसके सामने पेश करो ताकि भरोसा हासिल, ऐप को छुपाना नहीं, देते वक्त ज्यादा तारीफ नहीं करना चाहिए, धोखा नहीं देना चाहिए, बेजा तारीफ नहीं करना चाहिए। इन एंड आउट इंसान का होना चाहिए, सबसे इंपॉर्टेंट है नौजवानों के लिए। वो नाकाम इसलिए होते हैं कि उनके पास आने और जाने का हिसाब नहीं होता कि भाई कितने को लाए, कितने को बेच रहे हैं, कितना खर्चा है, कितना जो है उसमें शॉर्टेज है, कितना जो है टैक्स है, ये सब जाने के बाद मुझे कितना बचेगा। बस ये देख रहा है कि आज 500 रुपये का मसलन जो है
बिजनेस हो गया है, 400 रुपये अपने बेगम साहिबा को वो कपड़े लाने के लिए अपना पैसा खर्च कर रहा है, तो अब दूसरे दिन माल कहाँ से खरीदेगा। तो इन एंड आउट इज वेरी इंपॉर्टेंट, हिसाब किताब होना चाहिए कि इंसान क्या ला रहा है, क्या दे रहा है, इन एंड आउट उसका क्या है। कनाज, उसके बाद तवक्कुल और तवस्सुल, और आखिर में इंसान को सबसे ज्यादा ये कि वो अपने पर भरोसा करे, दूसरे का भरोसा ना करे। कैसे मालूम हो कि दूसरे लोग अपने पर भरोसा करते हैं या नहीं, यहां पर इस्लाम ने एक मेयार दिया है कि देखो जितना तुम दूसरों पर भरोसा करते हो उतना ही दूसरे लोग तुम पर भरोसा करते है ना। अगर ये कॉन्फिडेंस तुम्हारे तिजारत में आ गया तो हम सब जो है तिजारत में कामयाब रहेंगे। जब तिजारत में कामयाब रहेंगे तो इंसान मुस्तगनी हो जाएगा, बेनियाज हो जाएगा दूसरों से। जब बेनियाज हो जाएगा, दौलत हासिल करेगा, तो राह खुदा में ये दौलत अगर काम आ जाए तो अद्दुनिया मज़रअतुल आखिरा, ये दौलत जिसको उसने हासिल किया था आखिरत को संवारने का जरिया बन गया, तो उसकी दुनिया भी आबाद है और आखिरत भी आबाद है। आखिर में जनाब बहलूल को याद करते हुए मैं आपको दुनिया और आखिरत की मिसाल समझा देता हूँ। जनाब बहलूल एक जगह जा रहे थे, लोग भी मौजूद थे, और खेत के पास उन्होंने देखा कि एक लंबी सी लकड़ी है, सारे लोग हैं, लोगों के सामने उन्होंने उस लकड़ी के एक सरे को उठाया, लोगों से पूछा लोगों क्या देख रहे हो, कहा कि बहलूल इसका लेफ्ट साइड तो ऊपर है, राइट साइड नीचे है। उसके बाद फिर इधर आए, राइट साइड को उठाया, कहा लोगों बताओ क्या देख रहे हो, कहा राइट तो ऊपर है लेफ्ट नीचे है। उसके बाद तीसरे बार बीच में आ गए, और आने के बाद बीच से लकड़ी को उठाया, जब बीच से उठाया तो बीच का भी उठा, लेफ्ट भी उठा, राइट भी उठा, कहा लोगों क्या देख रहे हो, कहा राइट भी ऊपर है, लेफ्ट भी ऊपर है, दरमियानी हिस्सा भी ऊपर है। तो बहलोल ने कहा अगर तुम तिजारत करके आखिरत को भूल जाओगे तो दुनिया आबाद है, आखिरत बर्बाद है। अगर आखिरत के चक्कर में काम को आपने तर्क कर दिया तो तुम्हारी आखिरत तो आबाद है, दुनिया तुम्हारी बर्बाद है। अगर आपने उठाया दरमियान से ऐसे कि तिजारत हो, सनअत हो, हिरफत हो, बागबानी को वसीला बनाया आखिरत के आबाद के लिए, तो तुम्हारी दुनिया भी आबाद है और आखिरत भी आबाद है। यही राह अली है, यही राह हुसैन है, यही राह इस्लाम है, और यही राह कुरान है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।